दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, आपके पास Redmi Note 10 है, 10 Pro Max है या फिर Redmi का 10 सीरीज़ का कोई भी मॉडल है, तो उसमें आप यहाँ पे अपने फ़ोन में ये जो टच करते टाइम आपका साउंड आता है, वाइब्रेशन आता है या फिर किसी भी टाइप का साउंड है, चाहे वो टच का, डायल पैड का हो या फिर कोई भी अदर साउंड है, कोई भी अदर वाइब्रेशन है, तो इसका साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग करने के लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वाइब्रेट फॉर कॉल। इनकमिंग कॉल के साथ आपकी वाइब्रेशन होती है, तो यहाँ से आप इसको ऑफ कर सकते हैं, वाइब्रेशन नहीं पसंद है तो। और यहाँ पे वाइब्रेट फॉर साइलेंट मोड, मतलब साइलेंट मोड में अगर ये वाइब्रेशन करता है तो इसको आप यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। और यहाँ पे टच करते टाइम वाइब्रेशन होता है, तो यहाँ पे टच करते टाइम जो वाइब्रेशन होता है इसको आप यहाँ से ऑफ कर लेंगे तो वाइब्रेशन नहीं होगी टच करते टाइम। और यहाँ पे एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन आता है, एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो नंबर डायल करते हैं, डायल पैड का साउंड यहाँ से बंद कर सकते हैं। जो टच करने पे साउंड आता है टक टक का, तो आप यहाँ से इसको ऑफ कर सकते हैं। स्क्रीन लॉक करने पे जो साउंड आता है या फिर स्क्रीन ऑन करने पे साउंड आता है, उसको आप यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। स्क्रीन शॉट लेते टाइम जो साउंड देखने को मिलता है, स्क्रीन शॉट लेते टाइम ना, उसको आप यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। कुछ डिलीट करते टाइम साउंड आता है तो उसको आप यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। और यहाँ पे फ़ोन रीस्टार्ट करते हैं तो जो MIUI 12 इस टाइप का लिखा आता है ना, बूट साउंड, तो वो आप यहाँ से ऑफ़ कर सकते हैं। आप चाहें तो इनको ऑन कर सकते हैं, आप चाहें तो इनको ऐसे करके ऑफ़ कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग कर लीजिएगा। आई होप गाइज ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।